जॉर्ज ओम, जर्मन फिजिसिस्ट और मैथमेटिशियन जिसने ओम्स लॉ बनाया है। सिंपल है, V is equal to IR, यानी कि वोल्टेज इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू करंट एंड रेजिस्टेंस। नाउ इफ देयर इज करंट देन देयर इज प्रेजेंस ऑफ मैग्नेटिक फील्ड। पूछो क्यों? क्योंकि हैंस क्रिस्टियन ओरस्टेड डैनिश फिजिसिस्ट ने ये नोटिस किया कि जब किसी करंट कैरिंग कंडक्टर के पास कंपास रखा जाए तो उसकी नीडल मूव होती है। इससे उसके दिमाग की बत्ती जली और उसने ढूंढ निकाला मैग्नेटिक फील्ड। बट देयर इज जस्ट वन प्रॉब्लम, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या है? उसने सोचा, थोड़ा और सोचा, एंड थम्स अप, राइट हैंड थंब रूल, which simply states thumb का direction यानी कि direction of current and curved fingers indicates direction of magnetic field. But there is more, the left hand thumb rule. And according to this rule, thumb indicate करता है motion को यानी कि thrust को, जो कि एक ऐसा force है जो object पे perpendicular direction में act करता है, और 4 fingers indicate करते हैं magnetic field को।